Okay. So let's talk about some हॉरर स्टफ. कुछ हॉरर स्टफ के बारे में बात करेंगे. वेब सीरीज, नेटफ्लिक्स ओरिजिनल सीरीज. और अगर आप देखते हो तो लेट मी नो इन कमेंट बॉक्स. लेट्स स्टार्ट विथ तीन सीरीज है. फर्स्ट है रिसेंट आई हुई इंडियन नेटफ्लिक्स सीरीज टाइपराइटर. उसके बाद नेक्स्ट है द स्ट्रेंजर थिंग्स सीजन 1, 2, 3 एंड अनदर वन है द हॉन्टिंग ऑफ हिल हाउस. इन तीनों के बारे में बात करेंगे. कुछ कंपैरिजन पॉइंट्स है उनके बारे में बात करेंगे. लेट्स स्टार्ट विथ द टाइपराइटर. स्टोरी पॉइंट्स, थोड़े नरेटिव स्टोरी पॉइंट्स. स्टोरी स्टार्ट होती है गोवा से. आई गेस 1983 से. एक फैमिली में एक विला में रह रही है. बार्टेज बोल के एक एरिया है, तो वहाँ पे रह रही है. एंड देन एक ग्रैंडफादर है, उस हवेली में रहते हैं. वो जागते हैं एक रूम में. वहाँ पे उनकी ग्रैंड डॉटर है. वो कुछ मस्ती मजाक उनका चल रहा है. एंड इन दिस सिचुएशन ऐसे मोमेंट आ जाता है कि उनको दो ग्रैंड डॉटर्स दिखाई देती है. एक बेड के नीचे है और एक बेड के ऊपर है. एंड ही इज कंफ्यूज कि ये कैसे हो गया. दैट मीन्स दे डोंट शो कि घोस्ट है यहाँ पे. घोस्ट से रिलेटेड ये सीरीज होने वाली है और ये सभी चीज़ें होने वाली है. और फिर उनका थीम प्ले हो जाता है. स्टार्टिंग थीम टाइपराइटर का हो जाता है. ही इज़ अ राइटर. जो ग्रैंडफादर है वो राइटर है. तो टाइपराइटर के यूज से वो अपनी किताबें लिखते रहते हैं. सो मूव ऑन करती है आगे स्टोरी. धीरे धीरे दिखाए गए एक चैप्टर ओपन होते जाते हैं. जेनी जो उनकी डॉटर रहती है, वो अभी छोटी थी, वो घोस्ट के फॉर्म में दिखाई दी गई थी. अभी वो बड़ी हो चुकी है. वो अपने हस्बैंड के साथ वहाँ पे गोवा रहने के लिए आती है. एंड स्टोरी रोल ऑन मूव्स ऑन. सभी घोस्ट के एस्पेक्ट्स वगैरह उन्होंने ऐड कर दिए हैं. एंड छोटे बच्चों का कैरेक्टर है, पुलिस इंस्पेक्टर, ये वो गोवा का कल्चर, वहाँ का बार वगैरह, ये सभी सारी चीज़ें वहाँ पे दिखाई गई है. ये बेसिक थीम है इसकी. ओके. नेक्स्ट सेकंड वन है स्ट्रेंजर थिंग्स. स्ट्रेंजर थिंग्स बात करता है पैरेलल यूनिवर्स के बारे में कि हम जिस वर्ल्ड में रहते हैं ऐसा ही एक पैरेलल यूनिवर्स है. और वहाँ से लोग, वहाँ से जो कुछ वहाँ के क्रीचर्स है वो पैरेलल यूनिवर्स के, वो हमारे वर्ल्ड में एंटर करते हैं. दैट्स स्ट्रेंजर थिंग्स फॉर यू. स्ट्रेंजर थिंग्स 1, 2, 3 सीजन आ चुके हैं अभी, 3. एंड देन कम्स टू द हॉन्टिंग ऑफ हिल हाउस. दी बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट घोस्ट सीरीज आई हैव एवर सीन. बेस्ट घोस्ट सीरीज है मैंने अब तक जितनी देखी उसमें. क्योंकि इसमें जिस तरह से उनका कंसेप्ट है, जो घर है द हिल हाउस, वो वहाँ पे टाइम की कोई डायमेंशन ही नहीं. मतलब वहाँ पे टाइम बोलते हैं ना, वक्त बोलते हैं ना, उसकी कुछ डायमेंशन नहीं. वो घर अपने हिसाब से रहता है. उस घर में चीज़ें उस घर के हिसाब से होती है. कुछ अलग ही डिफरेंट कंसेप्ट है. वहाँ पे टाइम का डायमेंशन नहीं. मतलब टाइम उस घर में नील है. एंड विद दैट जो घोस्ट्स है उस घर के, वो जो पूरा घर है द हॉन्टिंग हिल हाउस है, वो किस तरह से चीज़ें कंट्रोल करता है. ये बहुत ज़बरदस्त कंसेप्ट है. एंड हाँ, वेब सीरीज का एक सारे के सारे सभी के एक पॉइंट रहता है कि कुछ थोड़ा बहुत हम बोर तो डेफिनेटली हो जाते हैं, नो डाउट अबाउट दैट. सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट. अभी थोड़ा सा 1 by 1 करके बात किया. अभी कुछ पॉइंट्स मैं इनके बात करूँगा, अच्छे वाले, कुछ रॉन्ग वाले जो मुझे लगे. टाइपराइटर. फर्स्ट कमिंग टू द टाइपराइटर. टाइपराइटर की स्टोरी बहुत अच्छी है. स्टार्टिंग सीन जो दिखाया है गोवा का उन्होंने, मतलब जो बार्डेज विला बोल के दिखाया है. फिर उसके बाद एरिया दिखाया बार्डेज करके, वो एरिया गोवा का जो पूरा का पूरा नेचर रहने दो. गोवा का बार, उसी फेस, समुंदर के किनारे के बोट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें मैंने देखा है. गोवा मैं बहुत बार गया हूँ माई सेल्फ पर्सनली. मुझे पता है वो किस तरह से रहता है, किस तरह से चीज़ें रहती है. एंड इट्स डिफरेंट कल्चर.
अलग कल्चर है, शांत, रिलैक्स, कूल, काम कल्चर है वहाँ पे. इट्स नॉट लाइक मुंबई की भागो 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 एंड फास्ट फास्ट फास्ट, ऐसा नहीं है, डिफरेंट कल्चर है. सो बेलगम, कोल्हापुर, गोवा, डिफरेंट कल्चर, डिफरेंट पीपल. सो कमिंग टू द पॉइंट, वो बहुत अच्छा है, पिक्चराइजेशन बहुत अच्छा किया है, स्टार्टिंग का इन्होंने सब कुछ नाइस दिखाया है, स्टोरी भी बहुत अच्छी है. मूविंग टू द डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस सीजन 1, मतलब स्क्रीन प्ले बहुत ही वर्स्ट है. क्यों कैरेक्टर्स रोल प्ले कर रहे हैं वही समझ में नहीं आ रहा है. कैरेक्टर्स कंफ्यूज लग रहे हैं, मतलब कैरेक्टर्स को समझ में नहीं आ रहा है, या फिर कैरेक्टर्स को कुछ स्क्रिप्ट ठीक से नहीं क्लियर हो पाई है, आई डोंट नो क्या हुआ है. कंफ्यूज्ड स्क्रीन पे लग रहा है, कहीं कहीं पे तो उनका मैच ही नहीं हो पा रहा है स्टोरी से. स्क्रीन प्ले का जो पूरा प्रेजेंटेशन है वो मैच नहीं हो पा रहा है. देन मुझे यहाँ पे ना, मैंने जब गूगल पे सर्च किया तो उन्होंने कहा कि इज टाइपराइटर गोइंग टू बी द नेक्स्ट स्ट्रेंजर थिंग ऑफ इंडिया. मतलब ये स्टार्टिंग में ही मुझे गूगल करते टाइम जब नाम मैंने डाला टाइपराइटर तो अपने आप ही आ गया. मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है व्हाई दे आर डूइंग दिस. मतलब जो स्ट्रेंजर थिंग्स का स्टोरी है, उनके जो एक्टर्स है, विनोना राइडर है, फिर उसके बाद में एमिली बॉबी ब्राउन है, उसके बारे में मैंने कहा. जो मेन इंस्पेक्टर का कैरेक्टर किया है, यार उसका नाम पीटर, हाँ पीटर हार्बर है. मतलब वो ओरिजिनल कैरेक्टर्स हैं, मतलब ऐसे है कैरेक्टर्स की यू एनी मोमेंट, एनी मूड, एनी सिचुएशन अगर आप उन कैरेक्टर्स को देखोगे तो आपको फील हो जाएगा कि ओके दे आर डूइंग ग्रेट, दे आर इन दैट शेप, दे आर इन एक्चुअली इन दैट प्लेस विद एवरीथिंग, ऐसा आपको फील हो जाता है. मुझे एक समझ में नहीं आया इसमें, इस टाइपराइटर सीजन 1 में, कि वो लोग क्यों उस चीज़ को वैसे ही उसी तरह से स्ट्रेंजर थिंग्स के जैसे पोर्ट्रे करने का ट्राई कर रहे हैं. आई डिडंट गेट दैट. मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है व्हाई दे आर डूइंग दैट. मिली बॉबी ब्राउन का जो कैरेक्टर है वो कुछ आयरा शर्मा, आई गेस उसका नाम है, आयरा शर्मा का जो एक लड़की ने कैरेक्टर प्ले किया है वो मुझे लग रहा है कि वही कॉपी करने का ट्राई कर रही है. कुछ हेयर स्टाइल वगैरह उन्होंने बनाई है, फिर उसके बाद में सेम एक्सेंट के साथ बात करने का ट्राई किया. तो व्हाई दे डू दैट, आई डोंट नो मैन, आई डोंट नो, आई फ्रीकिंग डोंट नो दैट. वहाँ पे वो चीज़ हो गई. देन डेविड हार्बर का जो कैरेक्टर है, जो इंस्पेक्टर का, एग्जैक्टली यहाँ पे जो इंस्पेक्टर कैरेक्टर जिसने प्ले किया है उसका नाम, उनका नाम कुछ प्रदीप, गूगल इट. तो उन्होंने सेम टू सेम वो ट्राई किया है. एक्सेंट जिस तरह से वो हार्बर का कैरेक्टर उन्होंने प्ले किया है, वो एक्सेंट है इंस्पेक्टर का, ऐसे बात करने का स्टाइल, मुस्टैच, वो पूरा का पूरा यहाँ पे इन्होंने कॉपी करने का ट्राई किया. आई डिडंट गेट दैट व्हाई. विनोना राइडर का जो कैरेक्टर स्ट्रेंजर थिंग्स में, वो मुझे लग रहा है सेम टू सेम पावली पलोमी घोष का जो कैरेक्टर है, जेनी का कैरेक्टर जिसने प्ले किया है, वो सेम टू सेम लग रहा है. मतलब क्यों कॉपी कर रहे हैं, आई डिडंट गेट दैट व्हाई दे आर डूइंग दिस. किस लिए ये कर रहे हैं, या फिर आउट ऑफ आइडिया है, क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है. कंसेप्ट पूरा का पूरा डिफरेंट है बट दे आर स्टिल कॉपिंग दैट. आई डोंट नो मैन व्हाई दे आर कॉपिंग इट. देन मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट, बात करेंगे टाइम लेंस के बारे में एंड द हॉन्टिंग ऑफ हिल हाउस. होल्ड ऑन.